दोस्तों आज हमारे पास आ चुका है ये Redmi Note 5 Pro जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। और ये मैंने फ्रीडम सेल में लिया है जिसमें मेरा पुराना फ़ोन एक्सचेंज हो के और 10% डिस्काउंट के बाद मुझे ये पड़ गया है लगभग 13,000 का। तो चलते हैं फिर इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं अपने स्टाइल में, वही क्या बोलते हैं खच्चा। डब्बे खोलने में कुछ भी कहो दोस्तों मज़ा बहुत आता है। डब्बे खोलने का अलग ही एक्सपीरियंस है। एक खचाक यहाँ से होगा और ये खचाक, और ये डब्बा आपका खुल चुका है। फटा पोस्टर निकला हीरो। बिल हमारा जैसे कि मैं आपको बताया था कि मुझे लगभग 13,199 रुपये का पड़ा है। हमारा रहा बॉक्स, इसको हम शेयर करते हैं। और ये कुछ बबल्स वाले फोड़ने के लिए आपको मिल जाते हैं टाइम पास करने के लिए। और ये है हमारा Redmi Note 5 Pro इंडियाज़ नंबर 1 स्मार्टफोन बन चुका है। अब ये मैंने ये 4GB 64GB वाला वेरिएंट लिया है रोज़मी गोल्ड में। यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन इंडिया Redmi Note 5 Pro डुअल सिम डुअल स्टैंड बाई 5.99 फुल HD डिस्प्ले। इसका रियर कैमरा है 12+5 मेगापिक्सल डुअल कैमरा। स्नैपड्रैगन 636 आपको इसमें मिल जाता है। और बैटरी बहुत अच्छी है 4000 mAh, जो कि अच्छी बात है। तो बिना किसी देरी के इसको भी अनबॉक्स करते हैं। एक कट यहाँ से ही मारना पड़ेगा। ये हमने मार, एक यहाँ से भी सील लगी हुई है। खुल जा सिम सिम, खुल जा सिम सिम। बड़ा पोस्टर निकला हीरो। तो ये आ चुका है दोस्तों हमारा प्यारा सा फ़ोन Redmi Note 5 Pro। ये कलर एक्चुअली मैंने अपनी सिस्टर के लिए लिया है ये कलर। तो देख सकते हैं रोज़ गोल्ड भी बहुत प्यारा लगता है। गोल्ड कलर एक बहुत ही कॉमन कलर हो चुका है। तो ये थोड़ा सा नया कलर है रोज़मी गोल्ड। तो ये थोड़ा नया कलर है रोज़ गोल्ड। चलिए अभी इसको एक थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं, देखते हैं फ़ोन में और क्या मिलता है। ये आपको मिल जाता है, यह एक अच्छी बात है कि कंपनी आपको एक कवर प्रोवाइड कराती है। आपको बाहर से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया एक कवर, सिलिकॉन मेड है, अच्छी बात है। कवर में मिल रहा है आपको कंपनी की तरफ से आपको प्रेम पत्र मिल जाते हैं जो कि कोई भी नहीं पढ़ता है। हमारे देश के लोग बहुत होशियार हैं। ये रहा आपका चार्जर की रेटिंग देखते हैं ज़रा क्या कह रहा है। Xiaomi अडाप्टर पावर, और ये है मेड इन इंडिया 5 वोल्ट 2 एम्पियर। देख सकते हैं नॉर्मल चार्जर है, सही चार्ज कर देगा। इसके बाद ये आपको एक मिल जाता है डाटा केबल। डाटा केबल देख लेते हैं कितनी लंबी है तो ठीक ठाक लंबी है। कंपनी वाले कंजूसी दिखाते हैं, ज़्यादा लंबी नहीं देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक सिम इजेक्टर पिन मिल जाती है। देख सकते हैं कितनी छोटी पिन है। आपको दिखाते हैं फाइनल में क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। ये एक पिन, ये एक कवर, ये एक फ़ोन। तो ये है आइटम। चलिए इसको बूट करते हैं। तो फटाफट से मैं इसका ये ऊपर की फिल्म उतार देता हूँ। और फ़ोन मैंने पूरा बूट कर लिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा पूरा। तो कुछ इस तरीके से दिखेगा आपको ये फ़ोन। पीछे रोज़ गोल्ड देखने में बहुत ही शानदार फील दे रहा है। ये आपके डुअल कैमरे हो गए 12+5 मेगापिक्सल। ये इसका ऑडियो आउटपुट हो गया। ये आपको माइक हो गया। आपको 3.5 mm जैक ऑडियो के लिए हो गया। यहाँ पे आपको वॉल्यूम की मिल जाती है, अप एंड डाउन। पावर बटन भी यहीं पे दे रखा है। और ऊपर की तरफ जाएं तो यहाँ पे आपको एक माइक और एक IR ब्लास्टर मिल जाएगा जो कि नॉर्मली Xiaomi के हर डिवाइस में होता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका फिंगरप्रिंट लॉक। ये मैंने लगाया और ये खुल गया। एक बार फिर से दिखाता हूँ आपको मैं। ये लगाया, ये खुल गया।
लगाया खुल गया, लगाया खुल गया, देखिए लगाया खुल गया, देखिए कितनी जल्दी मिनी सेकंड में मैं लगाऊंगा खुल गया। फिंगरप्रिंट इसका मैं कहूँगा बहुत ही शानदार है, बहुत ही तेज़ बहुत ही फास्ट काम करता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ये पूरा फ़ोन पूरा सेटअप हो चुका है, कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। ये मैंने कुछ एप्लीकेशंस भी डाल दी हैं इसमें, कुछ कंपनी की तरफ से आती हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट की सब वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, आउटलुक, स्काइप, ये सब पहले से आती हैं, ये सब आती हैं पहले से इंस्टॉल्ड। और यहाँ भी आपको मोर में जाएंगे तो आपको अमेज़ॉन, फेसबुक, प्राइम वीडियो, मिंत्रा, ये सब मिल जाती हैं। अब आपको मैं इसका कैमरा भी दिखा देता हूँ, इसका कैमरा दिखने में कैसा है। मैं कुछ शॉट्स लूँगा इसके, मेरे पास कुछ ऑब्जेक्ट हैं, मैं फटाफट इसकी फ़ोटो ले लेता हूँ, देखने में कैसा लगता है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, दिखने में 15,000 की रेंज में बहुत ही बेहतरीन कैमरा दिया है 15,000 की रेंज में। और एक फ़ोटो मैं और लूँगा इस फ्लावर का, एक बोके इफेक्ट भी देखता हूँ कैसा काम करता है। तो ये रहा आपका बोके इफेक्ट, चलिए देखते हैं कैसी फ़ोटो आई है। सच कहूँ दोस्तों, बहुत ही शानदार फ़ोटो आई है, दिल खुश हो गया। दिल खुश कर देने वाली फ़ोटोज़ क्लिक करता है आपका Redmi Note 5 Pro, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। बिल्कुल प्रॉपर एज पे क्रॉप किया है, कहीं भी ऐसा नहीं कि फालतू क्रॉप किया हो। ये कुछ मैंने आउटडोर में लिए थे सैंपल्स बोके इफेक्ट के साथ, क्योंकि बहुत ही अच्छा काम करता है। आप नोटिस करेंगे एज डिटेक्शन बहुत ही शानदार है, कहीं से भी बालों तक बिल्कुल सही क्रॉप करता है। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली बालों को सही से क्रॉप कर नहीं पाते हैं। और ये कमरे, ये रूम के अंदर मैंने फ़ोटो लिया है, ये भी बोके इफेक्ट के साथ है, जो कि बहुत ही शानदार फ़ोटो आई है। और बोके इफेक्ट होने के बावजूद भी फ़ोटो की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मानना पड़ेगा। Xiaomi बहुत अच्छे से जानता है कि अपने कैमरे को कैसे ऑप्टिमाइज़ करना है। लुक बहुत ही प्यारा है इस फ़ोन का। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में मैं इसके ऊपर एक टेम्पर्ड ग्लास लगाऊंगा, जो कि मैंने ब्लैक कलर का मंगाया है, क्योंकि मुझे वाइट कलर उतना अच्छा लगता नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि गोल्ड के साथ ब्लैक मिक्स रहेगा तो ज़्यादा अच्छा। ब्लैक में खासियत ये होती है कि जो ये आप देख सकते हैं साइड में ये ब्लैक, तो ये थोड़ा सा और लगता है कि वाइट बेजल्स के साथ में ये ब्लैक ले रखा है। तो मैं इस पर लगाऊंगा, इस पर ब्लैक टेम्पर्ड ग्लास, जो कि आ चुका है, तो वो मैं इसके अगले वीडियो में लगाऊंगा। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।